फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ब्लॉग, मम्मा का ब्लॉग। तो यहाँ पे गुड मॉर्निंग हो गई है एंड होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। एंड यहाँ पे याशी को उठा देते हैं। याशी याशी से गुड मॉर्निंग टू एवरीवन, से गुड मॉर्निंग। याशी उठो, गुड मॉर्निंग। ऐसे कौन बोलता है? तेज आवाज में एकदम से बोलो, जल्दी से बोलो। याशी Good morning everyone. Say like this. बोलिए। तो अभी वैसे मैं और ये तो बहुत देर के उठ गए। हम लोगों ने चाय पी ली है एंड याशी अभी तक नहीं उठी है। रात को बहुत लेट भी सोए थे तो इसलिए भी लेट हो रहा है। एंड ये तो बच्चा है, सो सकती है, हमें तो और भी चीज़ें भी करनी होती है तो उठना ही होता है। तो देखते हैं आज दिन में क्या क्या रहता है, क्या चैलेंज करेंगे, कुछ नया वीडियो कर पाते हैं, कुछ गेम्स वगैरह क्या करते हैं वो सब करेंगे तो आपको दिखाएंगे। एंड कल हमने एक बनाया था वीडियो मेकअप चैलेंज का, वो आप देखना सब। होप कि आपको बहुत मज़ा आएगा, एंजॉय करोगे। और प्लीज़ फ्रेंड्स आप ना कमेंट कर दीजिए अगर ये कि कैसा लगा आपको। अगर आपका कोई है, कुछ क्वेरी है या मतलब कुछ भी आपको लगता है तो प्लीज़ कमेंट में आप ड्रॉप कीजिए आपको कैसा लग रहा है, या और हमें क्या क्या चैलेंज करने हैं वो सारी चीज़ें आप कमेंट में बताइएगा तो हम उसके अकॉर्डिंग आपको ट्राई करेंगे कि उसके अकॉर्डिंग चीज़ें करें आगे। तो मिलते हैं आपसे फिर थोड़ी देर में। बाय बाय। देखो याशी ना अभी तक आलस में पड़ी हुई है। मैंने नहा लिया, रेडी हो गई और अभी तक ये ना आलस में पड़ी हुई है। क्या बोल रहे हो आप, बताना क्या बोल रहे हो? कह रही है आज आपने सोने नहीं दी और ये अभी उठी है। हाफ एन आवर हुआ होगा उसको हार्डली, या फिर मतलब हाफ एन आवर तो नहीं, 1 आवर हो गया। और बोल रही है कि मम्मा ने सोने नहीं दिया। अभी बजने वाले हैं, देखो दिखाती हूँ, 12 एंड ये 11 बजे उठी होगी। रात को कितने बजे सोए थे आप? 12 बजे सोए थे, 12 सवा 12 ही सोए थे, है ना। इतनी देर सोने के बाद अभी बोल रही मम्मा ने सोने नहीं दिया। चलो जल्दी से उठ जाओ, रेडी हो जाओ। फिर हम क्या करेंगे आज भी कुछ चैलेंज करेंगे ना। नहीं, आज इसका चैलेंज है 24 आवर स्लीपिंग, है ना। आज 24 आवर स्लीपिंग वाला चैलेंज करेंगे। तो कल परसों चैलेंज सुनना, कल परसों 2 डेज तक ये सोना चाहती है। इसका चैलेंज है कि 24 से तो बहुत ज्यादा हो गया बेटा ये। पहले आप बैठो, चलो जल्दी से बैठो। याशी को खाना है यहाँ पे नाचोस, इसके फेवरेट है, मुझे भी अच्छे लगते हैं। ये देखो पूरा डेकोरेट करके खाएगी इसको, पूरा डेकोरेट। चलो रखो उसमें, ये पूरा इसको ना डेकोरेट करके तब खाएगी। बच्चों की चीजें। फ्रेंड्स मेरे ना कुछ कोरियर आए हैं तो ये मैं देखती हूँ उसमें क्या आया है। दिखाती हूँ आपको, खोलती हूँ इसको, ओपन करती हूँ। यहाँ पे आई है मेरी एक ड्रेस, ये ओपन कर लेती हूँ, दिखाती हूँ भी आपको। यहाँ पे है ये मेरी सी, तो इसका मैं आपको फुल लुक भी दिखाऊंगी एक बार जब पहनूंगी मैं इसको, तो फिर मैं आपको इसका फुल लुक भी दिखाऊंगी। सी तो फ्रेंड्स यहाँ पे आज बन रही है कढ़ी। यहाँ पे मैं भी बस कढ़ी बनाने वाली हूँ। फ्रेंड्स मेरे को ना बहुत ज़्यादा कोल्ड कफ हो रहा है तो मैं सोच रही हूँ कुछ ऐसे, तो कोई मैं सिरप ले नहीं सकती, तो मैं सोच रही हूँ होता है ना वो हनी और जिंजर लेते हैं गरम करके थोड़ा सा, तो वो मैं अपने और याशी के लिए वही बना रही हूँ। काफ़ी लोगों ने ट्राई किया होगा, काफ़ी टेस्टी भी लगता है। पहले याशी को अच्छा नहीं लगता था, अभी याशी को मैंने कल भी दिया तो उसको थोड़ा सा अच्छा लगा तो उसने दिन में भी लिया है। तो
होम रेमेडीज काफ़ी इफ़ेक्टिव होती हैं, बस वही हम ट्राई कर रहे हैं अभी। यहाँ पे जिंजर और हनी का, जिंजर का थोड़ा सा रस लेंगे एंड हनी लेंगे, थोड़ा सा इसको गर्म करेंगे एंड 1 स्पून याशी लेगी, 1 स्पून मैं लूँगी और होपफुली इससे हमारा जल्दी से कोल्ड कफ ठीक हो जाएगा। तो बस बहुत ज़्यादा गला मतलब ना पेन कर रहा है मेरे को यहाँ पे गला ना बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा खांसी करते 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 मैं और याशी दोनों ही थक गए हैं। बस ये यहाँ पे लिया है मैंने हनी एंड इसमें मैंने ना जिंजर का रस डाला है। अभी इसको बस थोड़ा सा गर्म करेंगे एंड फिर इसको लेंगे और फिर देखते हैं कल सुबह तक हमारा गला ठीक होता है क्या। क्योंकि अभी हम ना एक चैलेंज करने वाले थे, जैसे ही मैं बैठी तो मेरे को ना चक्कर जैसा आने लगा, तो मैंने सोचा कि अभी बस की नहीं हो रही है, तो पहले मैंने सोचा अपना पहले ठीक हो जाते हैं अच्छे से, उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। तो ये देखो लेते हैं, कल लिया था मैंने, आज ले रही हूँ, होपफुली कल तक काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा मुझे। तो लेट्स सी कैसा लगता है। याशी को भी बहुत कफ हो रहा है, मुझे भी बहुत कफ हो रहा है पूरा गाढ़ा से, ये गाढ़ा से बिल्कुल थिक हो, ठीक से बिल्कुल पानी जैसा। चलो फ्रेंड्स, तो अभी याशी और मैं ये लेंगे, आ जाओ बेटा, फिर आपसे मिलेंगे। पॉपेट, याशी का पॉपेट। अच्छा याशी ना आपको कुछ बताने वाली थी, तो याशी बताइए याशी का नाम हमने कैसे रखा था। याशी बताओ आपका नाम हमने कैसे रखा था, यहाँ पे बैठो। आपका नाम याशी कैसे रखा हमने, बताओ कैसे रखा था आपका नाम याशी। क्योंकि मेरे पापा का नाम यतेश है, मम्मा का नाम शशि है, तो उन दोनों से मिला के क्या बना, यशिका, इसलिए मम्मा पापा ने मेरा नाम यशिका रख दिया। और उनसे मम्मा मुझे गुड्डू बुलाती है, सभी गुड्डू बुलाते हैं, मम्मा के दोस्त भी है वो भी हाँ, मेरी फ्रेंड्स भी इसको यहाँ पे ना गुड्डू बुलाती है मोस्टली। मेरी एक छोटी फ्रेंड है, उसने मुझे गुड्डू बोलना शुरू कर दिया ना, जो भी आता है बोलता है तुम्हारा निक नाम क्या। जब मैं बोलती हूँ मेरा निक नाम याशी है, पर वो बोलता है पर तुम्हें तो कोई गुड्डू गुड्डू बुलाता है, तुम्हारा निक नाम तो शायद गुड्डू है। तो याशी ना भी मेरे को आजकल बोलती है, जब मैं नीचे जाती हूँ ना तो याशी बोलती है मेरे को कि मम्मा आप ना मेरे को नीचे गुड्डू मत बुला करो, याशी या यशिका बुला करो। फिर सारे फ्रेंड्स मेरे ना गुड्डू बोलते हैं। लेकिन क्या आजकल तो ना ये चीज़ बहुत कॉमन हो गई है कि हम लोग अपने बच्चे का नाम मतलब अपने हस्बैंड और वाइफ के नाम से मिला के रखते हैं। लेकिन आज से मतलब 8-10 साल पहले उतना ज़्यादा कॉमन नहीं था, कि मतलब था लेकिन उतना नहीं था। आजकल तो मोस्टली लोगों का यही है कि ऐसे ही रखते हैं। अच्छा लगता है, अच्छी चीज़ है, करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब मैं याशी के टाइम पे प्रेग्नेंट थी तो हमने पहले से ही सोचा हुआ था कि अगर बॉय होगा तो हम उसका नाम यश रखेंगे, क्योंकि यतीश एंड शशि से मिला के यश रखेंगे, और अगर गर्ल होगी तो हम उसका नाम याशी रखेंगे। हमने याशी सोचा हुआ था, यशिका नहीं सोचा हुआ था। लेकिन ये जब हो गई थी ना तो सडन हमें ख्याल आया कि हम यशिका रख सकते हैं। याशी पहले से ही हमारे माइंड में था, यश और याशी, बट यशिका जब ये हो गई थी उस टाइम पे याद आया कि यशिका पता चला बड़ा होके बोलेगी कि मतलब ठीक है एक आपका हो गया, एक अल्फाबेट एक मम्मा का हो गया, ये मेरा भी रख लो, तो हमने का लगा दिया यशिका, तो इसका नाम यशिका भी हमने रख दिया। तो वैसे मुझे इसका नाम काफ़ी अच्छा लगता है यशिका। उससे पहले मैंने ये नाम इतना नहीं सुना था, लेकिन यशिका रखने के बाद मैंने ना ये नाम बहुत सुना है। जिनको अच्छा नहीं लगता ना वो मेरा मजाक उड़ाते हैं, यशिका फसीका यशिका फसीका। वो तो हम सारे बच्चों को ऐसे ही बोल देते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। तो अभी भी देखते हैं, लेट्स सी कि अभी भी हमने सोचा हुआ है ना, कुछ नाम हमने सोचे हुए हैं अभी भी बेबी के लिए। अगर दूसरा बॉय होएगा तो फिर हम उसका नाम यश रख देंगे, मैं तो लड़की। और गर्ल होगी तो उसका नाम क्या रखेंगे, यशिका और इशिका। वैसे मैंने सोच रखा है अगर लड़का है तो ऐसे, अगर याशी बोलती है ऐसे कि अगर बॉय होएगा तो हम उसका नाम ऐसे रखेंगे, और गर्ल होगी तो हम उसका नाम वाई से रखेंगे, क्योंकि इसको है कि मेरा नाम वाई से है, तो अब जो भी बेबी होगा उसका नाम वैसे ऐसे रखेंगे, मम्मा के नाम से स्टार्ट करके, है ना। और लड़का होगा, वैसे हम अगर बॉय होता है तो हम एक नाम तो यस रखने वाले हैं, उसके अलावा जो भी दूसरा नाम होगा वो रखेंगे। और गर्ल होगी तो मैंने अभी तक जैसे सोचा है कि यशिका और इशिका, घर पे जैसे ईशी रखेंगे। बाकी अभी बहुत टाइम है, तब तक बहुत सारे नेम्स आ जाएंगे,
वन दिमाग में। एंड उस टाइम पे आप लोग भी सजेस्ट करना क्या होगा उस टाइम पे, जो भी होता है उसके अकॉर्डिंग। तो जो भी नाम होगा वो हम उसके अकॉर्डिंग, लेकिन हर पेरेंट्स का होता है कुछ एक नाम तो वो सोच के रखते ही हैं दोनों का, एक गर्ल का और एक बॉय का, कि ये रखेंगे, ये हुआ तो ये रखेंगे, ये हुआ तो ये रखेंगे। तो लेट्स सी क्या होता है। अभी बहुत टाइम है, अभी तो बहुत टाइम है। 9 मंथ्स तो बेटा टोटल होते हैं, लेकिन अभी 5 मंथ्स हो गए ऑलमोस्ट, कल हो जाएंगे। एंड 4 मंथ्स रिमेनिंग। तो देखते हैं अभी तो क्या क्या होता है। बाकी आप लोग भी मुझे अच्छे अच्छे नाम सजेस्ट कीजिएगा। मुझे ऐसा लग रहा है बहुत जल्दी जल्दी टाइम निकल रहा है। इसको लग रहा है जल्दी जल्दी, मेरे से पूछो कोई जल्दी जल्दी। यहाँ बैंड बजी हुई है ना। चलो फ्रेंड्स, तो अभी हम ये अपना ये हनी एंड ये लेंगे। एंड ये थोड़ा सा ठंडा भी हो गया, ठंडा नहीं में भी ले सकते हैं इसको। एंड मिलते हैं आपसे कल, नया ब्लॉग, नई वीडियो, है ना। होप आपको ब्लॉग्स अच्छे लग रहे होंगे, प्लीज अच्छे लग रहे हैं तो आप बताइएगा। एंड अपना प्यार बनाए रखिएगा और एंजॉय करिएगा हमारे चैनल को। गुड नाइट, से गुड नाइट। गुड नाइट। तो अभी हम ये मतलब खाने के बाद सोने वाले हैं, क्योंकि ना थोड़ा सा सोएंगे तो थोड़ा सा गले को आराम मिलेगा, इसलिए। बाय बाय फ्रेंड्स, गुड नाइट। मिलते हैं आपसे कल एक नए ब्लॉग के साथ।